संबलपुर जिला कुचिंडा ब्लॉक अंतर्गत सातकुमा गाँवर मां कल्याणी स्वयंसहायक गोष्ठी सदस्या छेली पालन को मुख्य जीविका भाव ग्रहण करिसेंति। गोष्ठी गढ़ा पर निजे रोजगारक्षम हेबा कथा आशा करी महासंघर ऋण नहीं छेली किनिछंती। छेली लालन पालन करी बिक्री करिबारे सेमानक रोजगार बढ़ी। महासंघर आज्ञा दाइथिलु 10,000 आउ बैंक रु 10,000 20,000 हला आउ छेली घिनथिलु। छेली घिनलु आदे आटपट घिनलु छेली से पैसा रो आउ सेनु घिनी करी छेल बोलला 30 पट। आमे ग्रुप लोन आनी करी छेल किणी करी पहले 8 पट 10 पट किणीथिलु एबे 30-40 पट हो जाइछे। आउ हमर मास को रोजगार 4-5 हजार होछे। आउ आमे आगे खूब गरीब अवस्था थिलु एखन आमे छेली रखी करी उन्नति करिछु। छेली मानक उचित जत्न नेबा सह सेमानक स्वास्थ्य रक्षा पई ग्रामांचल रे नियोजित प्राणी मित्र मानक भूमिका बेस गुरुत्वपूर्ण। नियमित व्यवधान रे छेलींको टीकाकरण सांगकु आवश्यक स्थले पहुंची स्वास्थ्य परीक्षा दायित्व नैचंती प्राणी मित्र माने। एठी 36टा ग्रुप रो प्राय 60 जन परिवार छेली चाष करूछंती। सेमानो प्रथमे से माने छेली मानकर भल भाबरे जत्न नेउ नथिले तांकर वैक्सीन टीकाकरण ठीक समय रे नेउतवारु से माने बेसी मृत्यु मुख रे पडुथिले किंतु एबे से माने ठीक समय रे वैक्सीन करिबारु कृमिनाशक देबारु से माने एबे भल भाबरे छेली मानकर बिक्री बटा भी करि पारुछंती। गोष्ठी माध्यम रे रोजगार विभिन्न बाट पाई ग्रामांचल महिला माने एबे आत्मनिर्भरशील।